Bir şey anlamadım. Ödene var ya. İsmail. तो गाइस स्वागत है आपके एक नए वीडियो पे। तो जैसे कि आप जान सकते हैं, पिछली बार मैं कैंपिंग पे आया था और क्या बोलते हैं, मैं चैलेंज आ रहा था और उसमें आपको पता ही है। चलो हाँ, अभी काट देगा यहाँ से। हाँ तो मैं चैलेंज आ रहा था, तो जैसे कि चैलेंज अभी हम कमेंट देखेंगे, जिसके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे मैं वो करूँगा आज। भले ही धुंध लगी है चारों ओर, लेकिन यार क्या सनसेट हो रहा, बहुत प्यारा। अगर ना एक अच्छा कैमरा होता तो बहुत प्यारा सनसेट शूट होता। इतना रेड हुआ है, इतना रेड हुआ है। एक बार आप देखिए, अगर आप देख पा रहे होंगे तो देखो, इस पहाड़ी के लास्ट कॉर्नर पे पहुंचा हुआ है सूरज और बहुत रेड हो रखा है। बाकी आ चुके हैं एक और नए नाइट कैंपिंग वीडियो में। तो आज की कैंपिंग अपनी एक एबोंडेंट हॉन्टेड हाउस के बगल में होने जा रही है। तो आज की कैंपिंग देखो, एक बहुत पुराने घर के बगल में होने वाली है। देखो यहाँ पे अभी कोई भी नहीं रहता है, पूरा खंडर बना हुआ है ये घर। और आज हम यहाँ पे कैंपिंग करने वाले हैं। बाकी आज के कैंपिंग मास्टर अपने राहुल भाई, क्या हाल है? हमारे तो बढ़िया होते हैं, आप सुनाइए। और साथ में करण भाई, बढ़िया। तो दोस्तों शाम के 6 बज चुके हैं और अब जाके हम अपने कैंपिंग लोकेशन पर पहुँचे हैं। इसके नियरेस्ट नीचे पे नदी बह रही है और यहाँ से दूर दूर तक कोई भी घर नहीं है आसपास। बिल्कुल दोनों साइड जंगल है, बीच में नदी है और एक किनारे पे ये पुराना सा खंडर घर है। तो आज हम यहाँ पे अपनी कैंपिंग करने वाले हैं। घर की हालत आप देख सकते हो, पूरा बहुत ज़्यादा पुराना है। लगभग 50 साल या 60 साल पुराना ये घर होगा। और अभी यहाँ पे ना जानवर वगैरह भी किसी ये कुछ नहीं रहते हैं। तो बहुत पुराना छोड़ा हुआ घर है। देखो सनसेट भी प्रॉपरली हो गया है। तो बिना किसी देरी के अब सबसे पहले हम टेंट पिच करेंगे और कुछ लकड़ियाँ इकट्ठी करेंगे आसपास से, क्योंकि बॉनफायर बहुत ज़रूरी है ऐसे इलाके में। क्योंकि चारों ओर बिल्कुल देख सकते हो, पीछे भी जंगल है, इस साइड भी जंगल है, बस बीच में ये पुराना सा घर है। तो रिस्क नहीं लेंगे, टेंट लगाते हैं सबसे पहले और फिर लकड़ियाँ ढूंढेंगे। आराम से करना भाई। लगे यहाँ पर ना।
चलिए भाई, कुछ लकड़ी हमने इकट्ठी कर दी है रात के बॉनफायर के लिए। बाकी राहुल भाई एक्साइटेड हो आज की कैंपिंग के लिए? बाकी आज तो अपनी हॉन्टेड प्लेस पे कैंपिंग हो रही है, बहुत पुराना घर है। बाकी ये है घर, और ये देख रहे हो ये क्या चीज़ है? ये है ओखल, जिसमें ना धान डाले जाते हैं और इसमें से कूट के फिर इससे चावल बनते हैं। एक लकड़ी का बड़ा सा डंडा टाइप का होता है और इसमें फिर धान डाले जाते हैं, उससे फिर चावल बनता है। चलो बढ़िया हो गया बैठने में। वो वाले की जान है बराता जैसा बेटा। लो भाई। आसपास ना फिर भी ठीक हरियाली हो रखी है, वरना इस साइड के जंगल देखेंगे तो पूरे जले हुए हैं, सारे जंगलों में आग लगी है। क्या है? मिक्स ना? चेस राहुल भाई, जल्दी क्यों होती है ना? जल्दी नहीं भाई, टेस्ट कर रहा हूँ, मज़ा नहीं आ रहा। अच्छा, अमरूद का ज़्यादा वो है। चलिए, कड़वा कड़वा नहीं है। ठीक ही तो है, कड़वा कहाँ हो रहा है वो। अच्छा सॉरी, ये अलग अलग फ्लेवर है, मेरा गावा है तभी तो है। हाँ हाँ मिक्स फ्रूट है, तेरा भी मिक्स फ्रूट है, तेरा अलग मेरा गावा है तभी। हाँ। बाकी लास्ट तो अपनी ग्रुप कैंपिंग हुई थी, उससे पहले राहुल भैया मेरा चैलेंज हुआ था, क्योंकि राहुल भाई हारे थे सब। तो अभी देखते हैं, वो कमेंट पढ़ते हैं उस वीडियो में, और जिसमें सबसे ज़्यादा लाइक होंगे तो वो कमेंट पिक करेंगे और राहुल भाई वो करेंगे आज। बाकी अभी जितनी खूबसूरत ये जगह है उतनी रात को ये डरावनी होते जाएगी। आउटर लिया लगाने में एक ताल लकड़ी देते छोटा बड़ा नीचे रख दे बस। सूखी पत्ती वाली नहीं है क्या? देखो टाइम हो गया है 7:07, और सोचा था मैंने कमेंट पढ़ूंगा आपके सामने, बट देखो यहाँ पर बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं है। ये देखो इमरजेंसी कॉल ऑनली, तो आउट ऑफ एरिया है, तो आउट ऑफ नेटवर्क एरिया है। बाकी कमेंट तो आया था कि अगले वीडियो में राहुल भाई सारा काम करेंगे, कुकिंग वगैरह सारा वही करेंगे, तो जो कि वो कर रहे हैं, उन्होंने आग जला दिया करण भाई और राहुल भाई ने। तो आज का जो कुकिंग रहेगा वो सारा राहुल भाई करेंगे, और बस हम बैठे रहेंगे आराम से। मच्छर बहुत आ रहे हैं। अभी इसमें से हो जाएगा ना, आग लेगा तो नहीं होता रे भाई ये। हाँ बीच में डाल दे बस, काट दिक्कत आ रही है भाई। सामग्री निकालते हैं पहले। आज मेरे को ही सौंप रखा है सब, आज नहीं करूँगा जो करूँगा। ऐसा खाना खिलाऊंगा ना इनको, ज़िंदगी में कभी खाया नहीं होगा इन्होंने। हाँ अभी तो गाइस आज बनाने जा रहे हैं हम अंडा कड़ी, जो कि बहुत खतरनाक बनाते हैं। आज देखते हैं कैसा खिलाते हैं फिर। आज तुम्हारे हाथ का टेस्ट पता चलेगा। पहले बॉईल करते हैं केटल में। इसमें हाँ केटल में नहीं आएंगे ना, आ जाएंगी, एक बार ट्राई कर लो। कितने क्या है नमक है इसमें कर रहे हो ना। बाकी आग तो जला दी है, बढ़िया से आग जल रही है। ठीक है
पकौड़े बैड अरे आग की लाभ लगी बहुत। तो गाइस हो चुके हैं 10 मिनट और अंडे बॉयल हो चुके हैं। उसमें से हम साल आई थी, एक एक्स्ट्रा लाई थी, हमें पता था एक फूट है गाइस, एक फूट चुका है। तो अब बचे हैं 6, होता है, चलो अच्छा ही है। दो पहले तो 2 डाल। मेजरमेंट का भी राहुल को पता नहीं है तो मैं बता रहा हूँ, बस मैं गाइड करूँगा आज इनको। आज हम 3 है ना, तो ज़्यादा चाहिए होगा। और डालूँ? हाँ आधा आधा, लेकिन मैं तो कम ही खाऊंगा इनको, और थोड़ा और। हाँ ठीक है, इनफ है, इनफ है। पानी अच्छा वैसे है, वैसे नदी तो है, नदी तो वही कमी नहीं। ये इतना सही है, बट नदी में जाने की दिक्कत है। देखते रहो। हाँ ठीक है, अब वही काटना। ठीक है, डाल दूँ, कितना डाल दूँ बताना। प्याज काट दिए करण ने और टमाटर काट रहे हैं राहुल भाई। बाकी आग पे चावल बन रहे हैं, इसके बाद हम एग करी बनाएंगे। हम नहीं, राहुल एग करी बनाएगा। ब्रो हम देखते हैं। बाकी पीछे भाई साहब क्या लग रहा है घर देख के। इस साइड से तो फिर भी थोड़ा सा उजाला हो रहा है, उस साइड से तो बिल्कुल अंधेरा है, चारों ओर बिल्कुल पेड़ है। बनने वाले हैं चावल। बाकी ना इस साइड से यार लगातार कुछ आवाज़ आ रही है, टॉर्च ही ना करो। कुछ दिखेगा भी नहीं, कर रहा हूँ हमको तो। ये देखिए चारों ओर पेड़ ही पेड़ है, इससे उधर को भी बहुत मुश्किल हो रहा है देखना है। हाँ लकड़ियाँ लगाना दबा के। आई तेरे को भी आई मिल होना किस साइड से? जैसा है ना, बात क्या कसम है। मैं नाचू आज छम छम छम। मैं तो ये सोच रहा हूँ ना, जब भी यहाँ लोग रहते होंगे पुराने टाइम में, वो कैसे रहते होंगे यार। मतलब जिगरा होता है ना, आज जो भी है डरते नहीं है वो। जिगरा अभी तेरे पास जिगरा नहीं है तो फिर क्यों डर रहा? ऊपर से ले जाएगा ना, हम भगवान से पूछते रहना, जिगरा है नहीं मेरे पास। एग फ्राई करेंगे थोड़ा सा, थोड़ा ज़्यादा डालना बस। छेद करना पड़ेगा उसमें। हाँ एक ऐसे डाल तो देना मार जा भाई। बढ़िया से एग फ्राई, थोड़ा फ्लेम कम करना, फ्लेम ज़्यादा होगी। बाकी आग कंटिन्यू जलाए रखेंगे हम, क्योंकि थोड़ा सा रिस्की है आसपास से एरिया। होगी ना वैसे निकालना निकालना।
इसमें टॉर्च कर दी डाल दूँ हाँ ठीक है बस इतना बहुत है। साथ ही प्याज डाल दे बड़ी करी रेड चिली पाउडर अरे यार ख़त्म हो गया था सभी डाल दूँ हरी मिर्ची डाली है ज़्यादा मत डालना यार, ये वो वाले हरी मिर्ची भी डाली है। हाँ बस बस। सब्जी मसाला होगा हाँ ये हाँ हल्दी है ओ धनिया पाउडर थोड़ा सब्जी मसाला और डालना ये सब्जी मसाला डाल दे बस कलर तो बहुत अच्छा आ गया बस अब टेस्ट करके पता चलेगा आज राहुल ने कैसा बना रखा है कैसा होगा अच्छा होगा ना खाने लायक मुझे क्या पता अभी खा के पता चलेगा अच्छा अच्छा कभी कभी तो ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर कोई है और बातें कर रहा है बाकी ऐसा कुछ भी नहीं होगा ऐसा देखो इस साइड से थोड़ा सा हमने लाइट लगा रखी है बाकी इस साइड से तो देखो यार पूरा अंधेरा होगा वो ऐसा इतना डाल डब्बे दिए थोड़ा आग लगा चलो कर दे हाँ जी दोस्तों रात के देखो 8:40 हो चुके हैं और अपना डिनर लगभग बन गया है थोड़ा सा जल्दी बन गया लगभग क्या बन ही गया लगभग चलो डालो प्लेट हो दूसरा प्लेट आना इसमें तू इसमें खा लेंगे साफ गंदा है हाँ साफ है ब्रो थोड़ा सा पानी डाल दे एक प्लेट पीछे हुआ थोड़ा सा पानी डाल दे पीछे कितने ब्रो ये साफ है साफ पानी डाल देना थोड़ा सा ले तो ये देखो बढ़िया सी एग करी बोल दो यार ओ भाई साहब टॉस का देखो यार इन्होंने डरा दिया किसके बेल हैं अच्छे से जलाना इसको बिलिंग कर रहा हूँ मैंने सोचा जंगली सुअर आ गया वैसे लग रहे थे वो मैंने बोला क्या है ऊपर से बड़ी हार्ट बीट ऊपर साइड में अरे दिख तो हाँ लगा दो मैं इसे खटखटा देता मैं इसकी मैंने ये बात सोचा खाली पत्थर किसने फेंका फिर वो गाय दिख गई वो गाय थी पता नहीं क्या था वो ऐसे लगा बैल वगैरह थे यार पता नहीं कहाँ के बैल क्या है क्या था वो वही है वो तो यहाँ पे थे। वो आएंगे क्या बोलते हैं जंगली जानवर इनकी वजह से तो डर होती है ज़्यादा रिस्की ये देख रहे हो ये कैसे आवाज कर रहा है यार सच में मैंने सोचा पता नहीं क्या है आवाज ये दोबारा से चुप चुप देख वो खन्ना आवाज कर रहा है माँ भाई साहब आज की रात मुझे कुछ दिक्कत लग रही है होने वाली है फर्स्ट में उन्होंने डरा दिया सेकंड में अजीब सी आवाज़ आई वो भी आग से वहाँ पर लगा ना उसको मैंने जो ऊपर यहाँ से आवाज़ राहुल का कहना ये है राहुल का कहना ये है कि जो हमने लकड़ी जला रखी है वो ये घर के आसपास से जला रखी है
तो जिसका भी ये घर होगा, पुराने लोग होंगे जो मर गए होंगे, तो उसके हाथ में ऐसा बोल रही कि जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से। आवाज़ भी तो बहुत खतरनाक निकाली उसने वो। वहाँ पे ले ला। फटाफट से डिनर करते हैं भाई, फिर आराम से सोते हैं। मेरे को ये तो डीप फॉरेस्ट से ज़्यादा हॉन्टेड हो गया है, सच में कह रहा हूँ मैं। एक बार आवाज़ ये भरो, खाया नहीं अच्छे से बस तरी तू खाओ। देखो बढ़िया एक करी तो बनी है, अब टेस्ट करते हैं एक बार। हाँ आग में मैंने पहले ही चढ़ा दी। अपना चला। हाँ हाँ चलो टेस्ट करते हैं कैसी बनी है राहुल भाई के हाथ की एग करी। करण टेस्ट कर। हाँ। सच में कह रहा हूँ, यहाँ पे ना सोलो करना बहुत टफ हो जाता है अभी, बहुत टफ। ऐसे मैं अकेले कहाँ रहता है भाई। मस्त हो रहा। गुड नाइस। मैं तो 10 में से 10 नंबर दूंगा भाई को। क्योंकि तेरा खास दोस्त है ना। खास दूंगा, इतना मस्त बनाता है वो। सच में यार अच्छा बना है। तू कितना देगा? हाँ मेरे को टपकाएगा ऊपर से बैठा हुआ। ये टॉर्च यहाँ पे पकड़े रहना। ना तो दोबारा आ रही क्या? क्या पता पीछे से उनके लगा हो उसको। हाँ तो वो लेपर्ड भाग वगैरह गया, क्या ना। बता। ये टॉर्च अपने पास ना एक्स भी वहाँ पर रखी हुई है। सारे हथियार आसपास रखे रहना। मेरे पास है भी। पानी पानी रे पानी, बोलता पानी, इधर रे पानी। इसको खाली मुंह में वो कर। नहीं आ रहा। मिल की दबान है। हमने सुना के लिए जो है तो सुना। इसको डाल दे सब्जी। डाल तू। डिनर करते हैं फिर जाके हाँ सोने की तैयारी करेंगे यार। देखते हैं रात को कुछ ऐसी एक्टिविटी, मुझे लग रहा है ज़रूर से होगी कुछ ना कुछ। और ले ले भाई अशोक भाई। हाँ 9:20 हो चुके हैं। बाकी डिनर अपना हो चुका है बढ़िया से। अब थोड़ी देर आग सेकेंगे क्योंकि हल्के फुल्की हवा चल रही ना, नज़दीक में नदी है, इस वजह से ठंड भी लग रही है। तो आराम से इसके बाद सोते हैं। और कुछ लकड़ियाँ हमको मोटी मोटी आसपास दिख रही हैं तो इनको डालनी पड़ेगी। रात को रिस्की है पूरा एरिया है घर के बाहर ना। अभी इतने जल्दी अब नींद आने वाली नहीं है, तो इस वजह से हम सो नहीं रहे हैं। अभी आराम से सोएंगे। बाकी आप लोगों को गुड नाइट। होप कि रात भी अच्छे से कट जाए यार। जो ऊपर से उसमें जानवर है ना, उसने डर बैठा दिया अंदर। इसके बाद आग नहीं खतरनाक है वो। हाँ वो आग से आग खतरनाक वाला आवाज़ आई खतरनाक यार। है। राहुल ने तो फिर खतरनाक की स्टोरी बना दी हो कि जिसकी यहाँ से लकड़ियाँ लाई हैं, हम उसकी आत्मा कह रही है कि यहाँ से निकलो, यहाँ से जाओ। वो जो टोन में कहा ना, वो सच में यार आप सुनते तो आप भी डर जाते। बहुत गंदा, बहुत डरावना माहौल क्रिएट कर दिया था राहुल ने तो। लग भी तो ऐसे रहा था। हाँ तो चलिए थोड़ी देर फ़ोन चलाएंगे आराम से, बाहर बैठ के फिर जाके सोएंगे। क्यों नींद तो अभी आएगी नहीं। तो चलिए अभी के लिए आपको गुड नाइट। क्या इसको रखना। बाकी यार यहाँ पर नेटवर्क भी नहीं है, एक तो किसी की भी फ़ोन में नहीं है ना, ठीक है नहीं रे। आउट ऑफ नेटवर्क एरिया है। कुछ होता है भी है तो कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते हैं किसी को। वही पुरानी वीडियो देखा।